हाय दोस्तों, आज हम 20 टन इंडक्शन फर्नेस पैनल में ब्रेकडाउन में फंसे हुए हैं। उसी की आपको जानकारी देते हुए, आपको समझाते हुए कि इंडक्शन फर्नेस में ब्रेकडाउन आए तो क्या क्या चेक करना है, उसकी एक जस्ट थोड़ी सी ब्रीफिंग करेंगे। हमारे यहाँ ये मेगाथन का 7,500 टन 7,500 किलोवाट का स्टैटिक फ्रिक्वेंसी पैनल है, जो कि फ्रिक्वेंट करंट ट्रिप में ट्रिप हो रहा है। अच्छा, मज़े की बात यह है कि साइड इसके 2 क्रूसिबल होते हैं। इसमें एक क्रूसिबल में चेकिंग करी गई थी जीएलडी की, जब उससे दोबारा चेंज ओवर किया गया रनिंग फर्नेस में, कुछ देर चलने के बाद में इसमें करंट ट्रिप की समस्या आने लगी। अब हम इसे चेक करने के लिए हमने जब चेक किया तो पता लगा कि इसका एक शेयरिंग वोल्टेज जो होता है, शेयरिंग वोल्टेज के बारे में मैं आपको विस्तार में अलग से समझाऊंगा। शेयरिंग वोल्टेज जो है इसका 0 हो गया है एक थारिस्टर के पास में, जबकि 0 पावर पे वो शेयरिंग वोल्टेज आना चाहिए 120 से 100 से 140 वोल्ट तक आता है। बट इसमें जो आ रहा था वो था 0। अब आपको दिखाते हैं कि कैसे हम इसको चेंज कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ये थारिस्टर टैग है, इसमें ये थारिस्टर निकाला हुआ है। ऐसे ये 3 लगे हुए हैं, चौथा लगेगा। अब इसको हम लगाने के लिए इसका पहले तो ये देखना होता है कि गेट किस तरफ है, कैथोड किस तरफ है, एनोड किस तरफ है, कैथोड किस तरफ है। अगर उल्टा लगा दोगे तो फिर ब्रेकडाउन आ जाएगा, कोई और थारिस्टर उड़ जाएगा। इसीलिए बहुत ध्यान से इसको बारीकी से लगाया जाता है। तो कृपया आप लगाइए इसको। ये हमारे बलराम सीनियर इंजीनियर, ये देखिए, ये है हमारे बलराम सीनियर इंजीनियर। ये हैं हमारे फोरमैन साहब मिस्टर पवन पाठक, भगवान दास इंजीनियर, मिस्टर संदीप शिफ्ट इंचार्ज। इतने सारे आदमी मिलके एक छोटे से ब्रेकडाउन को सॉल्व कर रहे हैं। राजेश, अब आपको ये लगाने के बाद हम आपको विस्तार में दिखाया जाएगा। इसका पेस्ट नहीं मिला क्या? पेस्ट कहाँ है?